क्या आप जानते हो कि बिल्ली नाक के अलावा एक और जगह से सूंघ सकती है, लेकिन वो लास्ट में ही बताऊंगा। सबसे पहले बिल्ली एक लौती ऐसी मैमल है जो स्वीट मीठा टेस्ट नहीं कर सकती, इसीलिए उन्हें लॉलीपॉप चटाने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि कैट्स में स्वीट टेस्ट रिसेप्टर्स की कमी होती है। नेक्स्ट, बिल्ली की मूंछ के मोटे बाल सिर्फ मूंछ पर ही नहीं होते, बल्कि आगे वाले पैरों पर भी होते हैं, जो कि बहुत तगड़े सेंसर्स का काम करते हैं। इनकी मदद से बिल्ली किसी ऑब्जेक्ट की दिशा, दूरी, यहाँ तक कि सरफेस के टेक्सचर का भी पता लगा सकती है। नेक्स्ट, नाक के अलावा बिल्ली के मुंह में एक जेकबसन्स नाम का ऑर्गन होता है, जो किसी भी खुशबू स्मेल को डिटेक्ट कर लेता है और बहुत ही क्लियरली समझ लेता है, बिल्कुल नाक की तरह।